डॉक्टर शशांक, ऐसे तो हम संजीवनी को कभी कर्जों से निकाल ही नहीं पाएंगे ना। एग्जैक्टली। और हम ये लग्जरी और अपनी लग्जरी के लिए नहीं बनाए। इस वॉर से जो भी फायदा, जो भी मुनाफा हमें होगा, उसे हम अपने घर से उठा सकेंगे। और हम बेहतरीन मेडिकल फैसिलिटीज और नई टेक्नोलॉजी को संजीवनी में ला पाएंगे। लेडीज एंड जेंटलमैन, ये आधुनिक मशीन्स, ये टेक्नोलॉजी, ये सब किस काम के? अगर सिर्फ कुछ चंद बीमारियों के लिए इस्तेमाल किए जाए, प्लीज डू अंडरस्टैंड। दवा हर जख्म का इलाज नहीं करती। कुछ जख्म ऐसे भी होते हैं जिन्हें दुआ, प्यार और दया की जरूरत पड़ती है। अड्डू गुड्डू इंसान अड्डूलू मेरा इसलिए मानी जाती है क्योंकि हमारे मेरा अड्डू कान जुजू कर लिए लागा हमेशा